कितना बड़ा बेवकूफ और पागल है वो बाप जो अपने बेटे का बर्थडे मनाता है और जन्मदिन मनाता है और केक काटते हुए कहता है हैप्पी बर्थडे टू यू। 5 साल 6 साल, अरे तेरा बेटा इतने दिन अपनी जिंदगी के कम कर चुका है और तू खुशी मना रहा है। तेरा बेटा इतने दिन अपनी जिंदगी के कम कर चुका है और तू मुबारकबाद पेश कर रहा है और केक काट रहा है। मैंने कल भी कहा था और आज भी कह रहा हूं, इससे बड़ा बेवकूफ और इससे बड़ा पागल और उससे बड़ा